हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल इन वन टिप्स चैनल पर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप किसी भी मोबाइल का चार्जिंग सॉकेट कैसे चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसको आप पेस्ट लगा लीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इसको हम थोड़ी सी हीट देते हैं। हीट देने के बाद उसकी सोल्डरिंग जो है वो लूज़ हो जाती है, उससे सॉकेट निकालना आसान हो जाता है। हीट देने के बाद इसको हमने निकाल लेना है चिमटे के ज़रिए। माफ़ कीजिए, अगर कैमरा एंगल सही नहीं था तो वो शायद कुछ प्रॉब्लम हुआ है। देखिए, इस तरह से हम उसे हीट देने के बाद निकाल दीजिए। उसके बाद जो है हमें की जो पेस्टिंग होती है वो ठीक करनी होती है शोल्डर गन की मदद से। इस तरह से हमें उसको ठीक कर लेना होता है। आपसे एक और बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। उसके बाद नया चार्जिंग सॉकेट अपनी जगह पर लगाने के बाद उसके नीचे से जो शोल्डर होता है उसमें उसे फिट कर लीजिए। इस तरह से हमें उसे फिट करना है। उसके बाद जो हमें उसकी जो पीछे की कनेक्टर पिन्स होती हैं 5, उनको भी ठीक से सोल्डर कर लेना है। सॉकेट को पूरी चारों ओर से अगर हम सोल्डर कर दें तो उसका निकल नहीं पाता है वो। कई बार ऐसा होता है कि हम सोल्डर ठीक से नहीं करते तो चार्जिंग सॉकेट में अगर हम चार्जिंग पिन लगाए तो सॉकेट निकल आता है। तो चलिए, हमारा चार्जिंग सॉकेट लगा कर हो चुका है। आइए चेक करते हैं चार्जिंग होता है या नहीं। जी हाँ, बिल्कुल ये मोबाइल चार्ज हो रहा है, देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर करें।